ये देखिए हल्का हल्का गुनगुना कर देंगे। जब ये मेल्ट हो जाए तुरंत उतार लेना है, ज़्यादा देर तक गर्म भी नहीं करना है। गर्म हो रहा है घी, ये गर्म हो चुका है। बस आप गैस बंद कर देंगे, तो इसे हल्का ठंडा होने देंगे। इतना जितना बच्चा सह ले उतना रखेंगे। देखिए अब इसे हम लोग छाती पर लगाएंगे बच्चे के। ये देखिए तो ईशान हमारे बहुत शैतान हो गए, कुछ करवाते नहीं। देखिए यहाँ छाती में हल्के हल्के हाथों से लगाना है। चेस्ट में बलगम जहाँ जमता है वहीं पर हल्के हल्के हाथों से लगाना है। इससे बच्चों को काफ़ी आराम मिलता है। देख लीजिएगा हल्का गुनगुनाई हो, ज़्यादा गर्म ना हो। बस हल्के हाथों से ही लगाइएगा इसे ज़्यादा रगड़ा नहीं जाता है क्योंकि इसमें नमक मिला होता है। हल्के हाथों से लगा लीजिए।